जहर लगती हूँ तो आपने मुझसे शादी क्यों की? दिमाग खराब हो गया था, पागल हो गया था मैं, तुझसे शादी कर ली। मोहल्ले की बदनाम जमाना लड़की से मोहब्बत कर बैठा, ऊपर से शादी भी कर ली मैंने तुझसे। रिजवान, ये क्या कह रहे हैं आप? वही कह रहा हूँ जो सच है, तेरे और जोहेब की आशिकी माशूकी पूरे मोहल्ले में मशहूर है, मैं कैसे बेखबर रह सकता हूँ? रिजवान, ये झूठ है, इस बात में कोई सच्चाई नहीं है। हाँ तू सच्ची है, सारा मोहल्ला झूठा है, सारे मोहल्ले वाले मुझे दाद देते हैं, एक यतीम मिस्कीन और बदनाम जमाना लड़की से शादी कर बैठा। शुक्र कर मेरा, मैं सिर्फ तेरा शौहर नहीं, मोहसिन भी हूँ तेरा। तुझसे शादी कर ली मैंने, तेरे को इज्जत दे दी मैंने, सारे मोहल्ले वाले वरना तेरे साथ क्या क्या करते पता है तुझे? तेरे घर वालों की डूबी हुई इज्जत बचाई है मैंने, सर उठा के फिर से जी सकती है तू मेरी वजह से, समझी? वरना इस दाग के साथ कौन कबूल करता, सारी जिंदगी घर में बैठी रहती तू। ओए कहाँ जा रही है? इधर आ, इधर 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 खड़ी हो, मेरी बात खत्म नहीं हुई। इधर किस बात की अकड़ है तुझे? मैंने तुझे अपना नाम दिया, वरना सारी जिंदगी अपने घर में बैठी रहती, बैठे बैठे बाल सफेद हो जाते तेरे, समझी? खड़ी क्या हो, जाओ कपड़े चेंज करके आओ, कोई ढंग के कपड़े नहीं तेरे पास? क्या बुराई है इन कपड़ों में? ये कपड़े तुझे किसी ने सिखाया नहीं है? जब शौहर घर आए तो सच सवर कर उसके सामने आना चाहिए। आज शादी का दूसरा दिन है, मातमी लिबास पहन के क्या कर रही है तू? कोई मर गया मेरे घर में? हाँ सच पूछ, तेरे को जिंदगी गुजारने का कोई ढंग नहीं? हाँ नहीं है कोई ढंग जिंदगी गुजारने का, जिंदगी को तो मैं बहुत पीछे छोड़ आई। आप सिर्फ एक लाश को ब्याह कर लेकर आए, फातिहा पढ़ ले अपनी हसरतों पर। बहुत लंबी जबान है इसकी, लगता है काटनी पड़ेगी मुझे।